वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस छोटी सी वीडियो में। तो दोस्तों ये मेरे पास में SP शाइन BS6 आई हुई थी और इसका टाइमिंग चेन से बहुत ही ज़्यादा नॉइस साउंड आ रहा था। तो इस बाइक में आपका काफ़ी कमेंट होता है कि इस बाइक में कौन सी बाइक का टाइमिंग चेन फिटिंग होगा। तो आपको इस बाइक का BS6 का टाइमिंग चेन पार्ट नंबर से नहीं मिल रहा है, तो उस समय आप इसमें यामाहा क्रक्स का टाइमिंग चेन आप डाल सकते हैं। तो ये इसका पार्ट नंबर और ये इसका MRP यहाँ पे। तो ये 90 लिंक का टाइमिंग चेन है दोस्तों, और इसके अंदर आपको रोलैंड का टाइमिंग चेन मिलेगा। जैसे कि मैं इसे फाड़ कर दिखा दूँ। यहाँ पे इसे मैं पैकेट और यहाँ पे रोलैंड का टाइमिंग चेन ओरिजिनल इसके अंदर मिलेगा। यामाहा क्रक्स का आप टाइमिंग चेन इस बाइक में BS6 की बाइक में फिटिंग कर सकते हैं। एक्टिवा डीलक्स का भी टाइमिंग चेन फिटिंग कर सकते हैं, पर उसमें फल्लियाँ थोड़ा सा हैवी फल्लियाँ होती हैं। इस टाइप की फल्लियाँ नहीं होती टाइमिंग चेन में, पर वो भी 90 लिंक का होता है। जैसे कि एक्टिवा है 110 सीसी स्कूटी का, आप इसमें फिटिंग कर सकते हैं। और दूसरा चीज़, इसका टैंक आपको ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास में प्रॉपर टूल्स है, तो आप इसे इजीली आप ओपन कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि मैंने किया है, इसमें ये ऊपर का टॉप कवर हमने ओपन किया है, और यहाँ पे साइड का मैग्नेट कवर, और ये इसके सारे पार्ट्स इस तरीके से हैं। ये रोलर हैं 2, और बड़ा वाला रोलर ये है हमारा सिलेंडर में फिटिंग होता है। और टाइमिंग इसमें यहाँ पे इसका टाइमिंग है। ये वाला डॉट आपको ऊपर करना है इस तरीके से, ये फ्री होना चाहिए कैमशाफ्ट। और यहाँ पे आपका क्रैंकशाफ्ट का यहाँ पे एक टाइमिंग है, यहाँ पे छोटा सा, तो आप यहाँ पे इसे मैच कर दें। और दूसरा चीज़, इसका मैग्नेट पर भी इसमें यहाँ पे डॉट है, तो इसे आप इजीली सेट कर सकते हैं।